लव यू बदुआ के पापा। आई लव यू टू रिंकिया के मम्मी। अरे साला ये तो रिंकिया के मम्मी है, लेकिन साथ में लौंडा कौन है? अरे ये तो मेरा बाप है, बुढ़ारी में इश्क लड़ाने चला है। रुको अभी इसको बताते हैं। A few inches later. क्या पापा क्या हो रहा है? अरे साला तू कहाँ से टपक गया? वो सब छोड़िए ना, आप कंटिन्यू कीजिए। कौन सी कंटिन्यू करे? वही जो आप दोनों कर रहे थे, लव यू लव यू। देखो बेटा चुपचाप मुंडी पर से उतरो और घरे जाओ। ठीक है, हम अभी घरे जाके मम्मी को सब बात बता देते हैं। अरे क्या बताएगा मम्मी